जय श्री श्याम दोस्तों। सभी दोस्तों को आने वाले अपने सनातनी त्यौहार होली की सभी लोगों को हार्दिक शुभकामनाएं और बधाई। सभी दोस्तों को और सभी दोस्तों के परिवार वालों को आने वाली होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं और आशीर्वाद। छोटे भाइयों को और बड़े भाइयों को नमस्कार और राम राम। और ये हमारा एक कलेक्शन में गुलाब है, वो भी मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा। इस तरह का कलर है इसका और ये कलियां भी खिल रही हैं, देख सकते हैं आप। और अच्छा गुलाब है। बाकी मिलते हैं आपसे किसी नए पौधे के साथ। तब तक के लिए सभी दोस्तों को जय श्री श्याम और हैप्पी होली।